अरे अरे वाह यार, चलो मैं पिज्जा खा लेता हूँ। अरे नहीं, ये क्या कर रहा है पुलिस वाला? अरे नहीं, इसकी मैया का साला, ये तो मेरा फेवरेट चीज पिज्जा है। चलो तो मैं इसे पास चलकर अच्छे से देखती हूँ। अरे नहीं, साला पुलिस वाला मेरी तरफ देख रहा है, लेकिन मैं उसकी तरफ नहीं देखूंगी, साले को पूरा इग्नोर मारूंगी। चलो अब फिर से देखती हूँ। अरे नहीं, ये साला पुलिस वाला कहाँ जा रहा है? मुझे क्या और साला इससे अच्छा मौका और क्या हो सकता है? चलो तो मैं भी अपनी सीक्रेट सुरंग से होकर जेल से बाहर चलती हूँ। और देखो साला, मैं अपने साथ एक कैंची भी ले आई, इसकी मैया का। चलो अब मैं बाहर तो पहुंच गई। चलो अब बिना किसी देरी के कैंची से पिज्जा को काट देती हूँ। और साला देखो, ये काटने के बाद और भी मस्त लग रहा है यार। चलो तो अब मैं इसे चिपका कर खा लेती हूँ और अब यहाँ से फटाफट भाग चलती हूँ। अरे नहीं नहीं यार, साला मुझे थोड़ा और खाना है। चलो तो मैं एक और पीस ले लेती हूँ, लेकिन लेने से पहले चलो मैं केक को वापस काटती हूँ। वाओ, इसकी मैया का। चलो ये तो हो गया। अब एक पीस को मुंह में रख और एक को अपने हाथ में पकड़ चलती हूँ, क्योंकि साला खड़ूस पुलिस वाला आता ही होगा। चलो अब मैं इसे जमाकर जेल में चलती हूँ। अरे अरे हाँ चंपा, मैंने अपने हाथों में पन्नी पहन ली है। चलो यार, तो अब पिज्जा को खा लेती हूँ, क्योंकि साला मुझसे अब रुक नहीं जा रहा। अरे नहीं, मैं ऐसे अकेला नहीं खाऊंगा। चलो चंपा को भी बुला लेता हूँ। चलो अब इसके लिए एक पीस काट कर चंपा को दे देता हूँ। अरे नहीं नहीं सर, मुझे भूख नहीं है। इसकी मैया का यार, अब इसे कौन बताए? मैंने पहले ही इसके पिज्जा को खा लिया है। श्री राधे कृष्णा जी के लिए लाइक और